sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the park. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I saw you. You're a sky full of stars. I wanna die in your arms. Oh, oh. 'Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Oh, I don't care. चलेंगे फिर वो मैं उसको अगर फॉलो करने जाऊंगा ये भी उसके पीछे भाग रहा होगा, मैं भी उसके पीछे भाग रहा हूँ। थोड़ा करो मुझे वो आगे का पार्ट दो जरा। सही है। फिर अब ये वाला वर्जन क्या, कौन सा वर्जन लगाया है? ये वाला नहीं, इसका ये है वर्जन, अकॉस्टिक वर्जन। ये वाला इसमें सिर्फ यही गिटार। एक मिनट इसको स्टार्ट न जाने कब से उम्मीदें कुछ बाकी है, मुझे फिर भी तेरी याद
एक काम करो, वापस करो, इसको बंद करो। वीडियो बनाओ। तो अच्छी वीडियो बन जाएगी। मुझे ना कोई बात नहीं है, कैंपिंग वाइज नो वन इज देयर टू टेल। No, exactly. I was just enjoying it. Yes, please. अपनी टोन है कि मजा आएगा, नहीं तो वो उससे भी वो चले आ जाए। ये भी गिटार में है, ये गिटार या से निकाल दे। हाँ निकाल दें आप, जहाँ से शुरू करो मैं पकड़ लूँगा। न जाने कब से उम्मीदें कुछ बाकी है। आवाज गई। मुझे फिर भी तेरी याद क्यों आती है, न जाने कब से। ये दूसरा करते हैं। करते जाते तो नहीं मैं ठीक है। विक्रम सही था यार, विक्रम जिस तरह तेरी पलकें मेरी पलकों से मिला दे, आंसू तेरे सारे मेरी पलकों पे सजा दे। कुछ इस तरह तेरी पलकें मेरी पलकों से मिला दे, आंसू तेरे सारे मेरी पलकों पे सजा दे। आज Amazon.se supersale is here. Get up to 40% off monthly groceries with same-day delivery. Download the app now. आज दिल दुखा। अहमद निकाल इसकी लिरिक्स निकाल दी। नेट चल रहा क्या नाम क्या है? है यकीन आज दिल दुखा आती बस। इसको वो करना ऑफ रखना, हाँ ओके थोड़ा स्लो करेंगे।
पेप्सी पी के यार ये दोबारा कर दो ये बात सो जा तू ये अगेन ये मेरा सॉन्ग है, पता है ना, आलू खा के आलू खा गाना हो के गया। पेप्सी पी 550 व्यूज मिल गए पूरी दुनिया से। You can listen there, yeah? Yes.